1 कप नीम गर्म पानी में 2 या 3 चम्मच शहद के डाल दें और मिक्स कर लें। रात को सोने से कबल पी लें। इसकी वजह से सीने की जकड़न और खांसी से फौरी निजात मिलेगी। शहद की वजह से सीने की जकड़न, खांसी और इन्फेक्शन से फौरी तौर पर निजात मिलती है। शहद खांसी को ख़त्म करने में अहम रोल अदा करता है। शहद में अल्लाह ने शफा रखी है। शहद एंटीऑक्सीडेंट है और ये खांसी को ख़त्म करने के लिए बहुत मुफीद है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। रोज़ाना रात को यह नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हो, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आपको पुरानी से पुरानी खांसी से निजात मिल